गाइस आप देख रहे होंगे कि ये बर्ड डांस क्यों कर रही है। इसको जानने के लिए आगे का वीडियो देखते हैं। आपको जमीन पर ये चिड़िया डांस करती हुई दिख जाए तो समझ जाना कि आज तो किसी का काम तमाम होने वाला है। दरअसल इस चिड़िया का नाम है सीगल, जिसका डांस देखकर एक पल के लिए नोरा भी शर्मा जाएगी। और ये चिड़िया काफी ज्यादा चालाक होते हैं, लेकिन ये जमीन पर इसीलिए डांस करते हैं क्योंकि ऐसा करने से जमीन पर एक हल्की सी वाइब्रेशन जनरेट होती है, जिससे जमीन में छुपे केंचुए को लगता है कि बाहर तो बारिश आई है और वो जमीन से बाहर आ जाते हैं, लेकिन ऊपर तो उनकी मौत खड़ी होती है, जो एक झटके में ही उन्हें ऊपर पहुंचा देती है। गाइस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।